أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في البحر هو الطهور ماؤه والحل ميتته أخرجه الأربعة بلوغ المرام من أدلة الأحكام. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی یہ مشہور کتاب ہے. اس کتاب کی یہ پہلی حدیث آپ کے سامنے پیش کی گئی. بلوغ المرام من أدلة الأحكام دنیا میں تقریباً دینی مدارس میں پڑھائی جانے والی کتاب ہے. تقریباً مدارس چاہے وہ کسی بھی مسلک کے ہوں ہر مسلک کے مدرسوں میں جامعات میں یہ کتاب باقاعدہ سلیبس میں شامل ہے اور اس کتاب کو ابتدائی مرحلے میں پڑھایا جاتا ہے. بڑی مشہور کتاب ہے. اس کتاب میں تقریباً 1500 حدیثیں ہیں. اس کتاب کے جو مصنف ہیں ان کا نام ہے حافظ احمد بن علی بن محمد بن محمد بن احمد. احمد ان کا نام ہے احمد اور ان کے والد کا نام ہے علی احمد بن علی. دادا کا نام ہے محمد. لیکن یہ ابن حجر کے نام سے معروف ہیں. اکثر علماء کے پاس کتابوں میں اور جگہ جگہ جب بھی ان کا ذکر آتا ہے تو لوگ انہیں ابن حجر کے نام سے جانتے ہیں اور ان کا ایک لقب ہے حافظ. یہ ان کو کہا جاتا ہے حافظ ابن حجر. یہ حافظ حافظ قرآن سے نہیں ہیں, یہ حافظ حفظ حدیث سے ہیں کہ انہیں حدیث کے علم میں, حدیث کی نشر و اشاعت میں, حدیث کی ترویج میں, حدیث کی خدمت میں, حدیث پر کتابیں لکھنے میں, حدیث کی تحقیق کرنے میں, حدیث کے راویوں کے بارے میں کتابیں تصنیف کرنے میں, صحابہ سے متعلق کتابیں تصنیف کرنے میں اتنا شغف تھا, اتنا شوق تھا اور اتنی دل جمعی سے انہوں نے حدیث کی خدمت کی ہے کہ ان کا نام حافظ پڑ گیا, ان کا لقب حافظ پڑ گیا. تو یہ حافظ حدیث سے متعلق ہیں کہ انہیں کئی لاکھ حدیثیں یاد تھی اور حدیث کی انہوں نے بڑی خدمت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر زمانے میں حدیث کی خدمت کرنے والے افراد پیدا فرمائے. ایسی ذہین شخصیتیں, ایسے بہترین حافظیں والی شخصیتیں کہ اگر کتنے حفاظ کا, کتنے علماء کا حافظہ اس طرح سے ہوتا تھا کہ اگر وہ ایک صفحہ پڑھتے ادھر تو وہ ادھر ہاتھ رکھ لیا کرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پڑھتے پڑھتے ادھر نظر چلی جائے, اور جہاں نظر چلی جاتی تھی وہ چیز انہیں یاد ہو جاتی. جب وہ گھروں سے باہر نکلتے تھے تو اپنے کانوں میں روئی رکھ لیتے تھے, کیونکہ بازار میں جو لوگ, ذرا خاموش کرا دیجئے ان لوگوں کو, کہ بازار میں جو لوگ ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں, تجارتی مسائل کا ذکر کرتے ہیں, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی باتیں کانوں میں داخل ہو جائیں اور وہی چیزیں یاد ہو جائیں. جو سن لیتے وہ یاد ہو جاتا, جو دیکھ لیتے وہ ان کے دماغ میں محفوظ ہو جاتا تھا.
ایسی شخصیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک زمانے میں پیدا فرمائی تھی. امام بخاری رحمہ اللہ بڑے عجیب و غریب حافظے والے شخص تھے. امام شافعی رحمہ اللہ بہترین حافظہ تھا. ایسے ہی حافظ ابن حجر رحمہ اللہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے محدثین کو بڑے بڑے علماء کو ہر زمانے میں پیدا کیا. اور خاص طور پر ایک زمانہ گزرا تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور گزر گیا, صحابہ کا دور آیا, ان کے بعد جب تابعین کا دور آیا تھا, تو اس دور کے بعد دنیا میں الگ الگ طرح کے فتنے شروع ہونے لگے تھے. اور جو اسلام کے باہر جو لوگ تھے, الگ الگ ادیان کے ماننے والے, جب وہ اسلام میں داخل ہوئے تو اسلام میں آنے کے بعد اپنے ساتھ ساتھ وہ اپنے دین کی چیزیں بھی لے کر آ گئے. تو اس سے یہاں آنے کے بعد اسلام اور غیر اسلام, کفر, ان کے رسم و رواج یہ خلط ملط ہونے لگی. تو بہت سا بگاڑ شروع ہو گیا مسلمانوں کے درمیان میں. اور پھر حدیثوں کو یاد کرنے والے افراد کہیں کہیں ہوا کرتے تھے, علماء کی تعداد کم تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمانے میں ایسے ایسے افراد کو پیدا فرمایا کہ جو کانوں سے, آنکھوں سے, زبان سے, دل و دماغ سے, صحت سے, ہر اعتبار سے اچھے تھے, یہاں تک کہ پڑھنے میں اور لکھنے میں بھی بڑی مہارت رکھتے تھے. اتنا لکھتے تھے, اتنی کتابیں علماء نے لکھی ہیں. صرف یہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ جن کی کتاب ہم پڑھنا چاہتے ہیں, انہوں نے تقریباً 250 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں. ان کی کتابیں اگر ہم پڑھنا شروع کریں تو ہماری زندگی ختم ہو جائے گی, کتابیں ختم نہیں ہوگی. بعض مرتبہ بعض محدثین ایک ایک دن میں کئی کئی 100 صفحات لکھ دیتے تھے. حدیثیں لکھ رہے ہیں, جمع کر رہے ہیں, جتنی حدیثیں یاد ہیں سب پیپر پر سب جمع کر رہے ہیں. اور وہی ان کو زمانے کا جمع کردہ علم آج تک ہمارے پاس موجود ہے. امام بخاری رحمہ اللہ جو 256 ہجری میں انتقال کر گئے, 256 ہجری اور آج کا دور 1200 سال ہو گئے تقریباً, 1200 سال پہلے انہوں نے صحیح بخاری لکھی تھی. بخاری کی جو حدیثیں ہم پڑھتے ہیں, جب بھی حدیث کے بعد حوالہ آتا ہے کہ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے, ہم آنکھیں بند کر کے قبول کر لیتے ہیں, اطمینان ہو جاتا ہے کہ ہاں بالکل صحیح ہے. اگر بخاری کا نام آ گیا حدیث کے آخر میں تو آدمی سوچتا ہے کہ بالکل اب آنکھیں بند کرو, اس پر عمل کرو, یہاں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی صلاحیت دی تھی, ایسی کتاب لکھی تھی کہ 1200 سال کے بعد بھی ان کی لکھی ہوئی اس کتاب پر کوئی کلام کرنے کی ہمت نہیں کرتا ہے. اور جس نے کلام کرنے کی کوشش کی تو اس کی مثال ایسی ہوئی جیسے کوئی انسان آسمان کی طرف دیکھ کر تھوکتا ہے. جس نے بھی کلام کیا وہ مارا گیا. یعنی پھر علماء نے ایسے افراد کے خلاف بڑی سخت زبان کا استعمال کیا جن لوگوں نے امام بخاری کی کتاب پر یا امام بخاری کی شخصیت پر کلام کیا ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کا امام بخاری سے بڑا گہرا رشتہ ہے, حالانکہ یہ 852 ہجری میں انتقال کرتے ہیں. یہ 852 اور 256 دونوں کے درمیان میں تقریباً 600 سال کا فاصلہ ہے. صحیح بخاری شریف جس کو کہا جاتا ہے, بخاری شریف جو حدیث کی کتاب ہے, اس کتاب کی سب سے بہترین شرح دنیا میں اگر کوئی ہے تو وہ شرح وہ ہے جو انہوں نے لکھی ہے. یہ ان کے 600 سال بعد آنے والے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ, انہوں نے کتاب لکھی جس کا نام ہے فتح الباری شرح صحیح البخاری. صحیح بخاری کی شرح فتح الباری, اپنی کتاب کا نام رکھا فتح الباری, جو تقریباً 16 جلدوں میں ہے. اگر یہاں رکھیں تو یہ پورا ٹیبل خالی ایک کتاب
फतुल बारी से भर जाएगा। यहां से लेकर यहां तक खड़ी ऐसी किताबें हम रख दें इस तरह से अलमारी की शक्ल में ऐसे, तो यहां से लेकर यहां तक सिर्फ एक किताब रहेगी, वो फतुल बारी। ये हाफिज इब्न हजर रहिमुल्लाह ने लिखी। तो बड़ी से बड़ी किताब भी लिखी, मुख्तसर से मुख्तसर भी किताबें लिखी हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हदीस की हिफाजत के लिए बड़े बड़े उलमा को पैदा किया और आज तक हमारे पास हदीसें महफूज हैं। जैसे कुरान महफूज है ऐसे हदीसें भी महफूज हैं, वरना हदीसों को ख़राब करने में बहुत से लोगों ने तैयारियां की थी। बहुत लोग ऐसे तैयार हुए थे जो हदीसों में गड़बड़ी करना चाहते थे, उनकी ख्वाहिशें थी कि हदीसों को बिगाड़ दो, अगर हदीसें बिगड़ जाएगी तो ऐसी सूरत में खुद ब खुद कुरान का भी नामो निशान मिट जाएगा। कुरान को समझने के लिए हदीसों की ज़रूरत है, और हदीसें ना रहें तो कुरान कहाँ समझा जाएगा। कुरान किताब मौजूद रहेगी लेकिन समझने वाली किताबें हदीसें नहीं रहेगी। तो लोगों ने कोशिशें की लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने बड़े बड़े उलमा को, इमाम बुखारी हैं, इमाम मुस्लिम हैं, इमाम अबू दाऊद हैं, इमाम तिरमिज़ी हैं, इमाम नसई हैं, इमाम इब्ने माजा हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम शाफई हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल हैं, इमाम दारुक़ुतनी हैं, ऐसे बड़े बड़े उलमा को तैयार किया। इंतहाई ज़हीन, बेहतरीन हाफिज़े वाले, अच्छी सेहतमंद, और गरचे के ज़माना उनका गरीबी का हुआ करता था। तकरीबन उलमा की, इमामों की तारीख हम पढ़ेंगे तो या तो गरीबी की ज़िंदगी या तो यतीमी की ज़िंदगी, लेकिन काम ऐसे कर गए कि कयामत तक सारी दुनिया उन पर रहमत की दुआएं करती जाएगी। इससे बड़ी दौलत और क्या हो सकती है। यतीमी की वजह से कुछ परेशानी रही होगी, होती है, गरीबी की वजह से ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें इंसान हासिल नहीं कर पाते हैं, तकलीफ होती हैं, लेकिन मरने के बाद कयामत तक अगर मुसलमानों की रहमत की दुआएं उन पर पड़ती रहें तब उनकी कब्र का और उनके आखिरत का क्या आलम होगा। कितनी दुआएं मिलती होगी, कितनी रहमतों की दुआएं उन पर उनके लिए की जाती हैं, कितना सवाब उन्हें मिलता है। 1200 साल से किताबें पढ़ी जा रही हैं, जितने उलमा पढ़ रहे हैं, हमने भी पढ़ा है, हमारे असातिज़ा ने पढ़ा है, उनके असातिज़ा ने पढ़ा है, उनके असातिज़ा, उनके असातिज़ा, उनके असातिज़ा, बस बोलते चले जाइए, आप सब ने पढ़ा हुआ है और सब ने पढ़ पढ़ कर अपनी कौम को सबक दिया है, कौम को सिखाया है, कौम की तरबियत की है इंतहाई एतमाद के साथ। तो जाहिर सी बात है, नबी ने फरमाया मन दल्ला अला खैरिन फलहू मिस्लु अजरि फाइलिही, आप किसी की अच्छी बात की जानिब रहनुमाई कीजिए, वो अच्छा काम करने लगेगा, जब तक कि वह अच्छा काम करता जाएगा उसके अच्छे काम का सवाब आपको भी मिलता जाएगा। आप एक बेहतरीन किताब लिख दीजिए, किताब को नशर कर दीजिए, जितने लोग पढ़ेंगे, जितना फ़ायदा उठाएंगे, जितने अमल करते जाएंगे, उन सब का सवाब लिखने वाले को मिलता रहेगा। तो ये जो उलमा हैं जिन्होंने किताबें लिखी हैं उन किताबों का इस्तेमाल आज तक हो रहा है। उलमा इन्हीं किताबों को पढ़कर उलमा बनते हैं। कोई आलिम उस वक्त तक आलिम नहीं माना जाता जब तक कि उन्होंने ये किताब पढ़ी हो ना पढ़ी हो, सही बुखारी ना पढ़ी हो तो कहेंगे आप आलिम कहाँ से हो गए, आपने बुखारी नहीं पढ़ा है। बुलुगुल मराम अगर किसी ने ना पढ़ा हो तो बोलेंगे आप आलिम हैं, बुलुगुल मराम पढ़े नहीं आप कैसे आलिम हो गए। यानी इन उलमा की किताबें पढ़ने वाले उलमा बनते हैं। इन किताबों के अंदर वो तासीर, इन किताबों के अंदर वो एतमाद और इन किताबों के अंदर वो इल्म है। अल्लाह तबारक व ताला ने इसके ज़रिए लाखों उलमा पैदा फरमाए। तो ये हाफिज़ इबन हजर रहिमुल्लाह जिन्हें हाफिज़ कहा जाता है मिस्र में पैदा हुए, पूरी ज़िंदगी मिस्र में इन्होंने गुजारी है, इंतकाल भी मिस्र में हुआ। तकरीबन 773 हिजरी में इनकी पैदाइश हुई और 852 हिजरी में 852 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। तो मतलब ये हुआ कि आज से अगर हम देखें तो तकरीबन आज से कितने साल पहले हो सकते हैं, 852 और ये 1444, तकरीबन 600 साल, सही है। तो आज से 600 साल पहले की बात है ये।
आज से 600 साल पहले की बात है, तो 600 साल पहले की बात, इसका मतलब यह हुआ कि दुनिया के अंदर जो खिलाफत अब्बासिया थी वो खिलाफत अब्बासिया ख़त्म हो गई थी। 656 हिजरी में खिलाफत अब्बासिया ख़त्म हुई थी। खिलाफत अब्बासिया के बाद खिलाफत उस्मानिया आई थी। खिलाफत उस्मानिया का दौर चल रहा था, उस दरमियान में बाज़ इलाके में उस्मानी सल्तनतें थीं, बाज़ इलाके में अलग अलग हुकूमतें थीं। खिलाफत वो बड़ी नहीं थी, छोटी सी खिलाफत थी इस्तांबुल के इलाके में, मिस्र में अलग हुकूमत और हिजाज में अलग हुकूमतें, सब जगह अलग अलग हुकूमतें थी। वो ज़माना था हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह का। 4 साल के थे तब इनके वालिद का इंतकाल हो गया, तो इस तरह से वो यतीम रहे। तकरीबन उलमा की, इमामों की तारीख में हमने पढ़ा है कि अक्सर उसमें यतीम ही थे। सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यतीम रहे, आखिरी नबी पैगंबर वो भी यतीम थे, आंखें खोलने से पहले उनके वालिद का इंतकाल हो गया। इमाम बुखारी यतीम थे, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह यतीम थे, इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह यतीम थे। ये बड़े बड़े जो इमाम गुजरे हैं ये अपने माँ की परवरिश में रहे हैं, माँ की परवरिश में, बाप की परवरिश का इन्हें मौका ही नहीं मिला। तो ये हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अभी 4 साल के थे कि वालिद का इंतकाल हुआ, मिस्र में रहा करते थे। 5 साल के बाद फिर मकतब में जाना इन्होंने शुरू किया। बड़े ज़हीन थे, जो किताब एक बार पढ़ लेते याद हो जाती। हमारे पास छोटे बच्चों को डंडे मार मार के पढ़ाना पड़ता है, एक एक कलिमा, दो दो कलिमा, एक एक सतर, दो दो तीन तीन दिन लग जाते हैं, एक सतर याद नहीं कर पाते। जो किताब एक बार पढ़ लेते वो याद हो जाती। उसी उम्र से अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इतनी ज़हानत अता फरमाई थी। तो अल्लाह ताला बाद मरतबा उम्मत के काम के लिए, अपने बंदों के काम के लिए, दीन की खिदमत के लिए कुछ ऐसे अजूबे तैयार करता है। ये अजायब है दुनिया के, ये दुनिया के अजूबे हैं ये उलमा इकराम। इतनी जहानत, इतना पक्का हाफिज़ा आमतौर पर इंसानों का नहीं होता है अल्लाह तबारक व ताला। क्योंकि अल्लाह ने कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफिज़ून, कुरान हमने नाजिल किया है इसकी हिफाजत हम करने वाले हैं। कुरान की हिफाजत के लिए अहादीस की हिफाजत ज़रूरी है, और अहादीस की हिफाजत के लिए उलमा ज़रूरी हैं, अइम्मा इकराम ज़रूरी हैं, अफराद ज़रूरी हैं। ये अफराद तैयार होंगे, ये हदीसों की हिफाजत करेंगे, इससे हदीस भी महफूज रहेगी, कुरान महफूज रहेगा, पूरा दीन का ढांचा महफूज रहेगा, पूरा निज़ाम महफूज रहेगा। 9 साल की उम्र में इन्होंने हिफ्ज़ कर लिया, पुराने मस्जिद के हाफिज हो गए। और फिर आहिस्ता आहिस्ता मिस्र से बाहर निकल कर मक्का आए, मदीना आए, कूफा गए, बसरा गए, यमन गए, मुल्क शाम गए, अलग अलग शहरों में, अलग अलग मुल्कों में जा जाकर वहाँ से जहाँ पर जो आलिम होते थे उनके पास जो इल्म होता था वहाँ पहुँचते, वहाँ उनसे इल्म हासिल करते। जब उनके पास का जो इल्म है वो मुकम्मल हासिल हो जाता वहाँ से निकलते, किसी और जगह किसी आलिम के बारे में मालूम होता वहाँ पहुँचते, वहाँ उसके पास रहते, और उनके पास रहते हुए सुबह और शाम दिन और रात उनसे इल्म हासिल करते, फिर वहाँ से किसी और शहर मुंतकिल होते थे। इस तरह से अलग अलग शहरों में मुंतकिल होकर ये इल्म हासिल किया है। हमारे पास एक बच्चे को एक मदरसे में दाखिल कर दो, एक ही शहर में सारी ज़िंदगी रहता है, एक ही मदरसे के अंदर 10 साल 20 साल एक ही जगह रहना है, उसी जगह रहकर पढ़ना है। फिर भी जब बाहर निकलते हैं कहाँ गए थे, कहीं भी नहीं। क्या याद किया, कुछ भी नहीं। क्या लाया, कुछ भी नहीं। जैसे कहा जाता है ना, कहाँ गए थे, कहीं भी नहीं, क्या लाया, कुछ भी नहीं। 10 साल के बाद जब बाहर निकलते हैं तो जवाब ऐसे ही होता है, क्या पढ़ा आपने, कुछ भी नहीं। 10 साल मुकम्मल हो जाते हैं। ये 10 साल का जो अरसा गुजरता है ये इमामों की ज़िंदगी में, तो कई कई लाख हदीसें इन्हें याद हो जाती हैं, कई कई किताबें ये इनके सीने के अंदर महफूज हो जाते हैं। और फिर आलम ये है कि एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करना है, धूप में, बारिश में, सुबह हो शाम हो, ना ट्रेन है, ना हवाई जहाज़ है, ना कारें हैं, वहाँ या तो घोड़े की सवारी है, या तो फिर गधे की सवारी है, या खच्चर की सवारी है, या फिर ऊँट की सवारी है, और अगर कुछ भी ना हो तो पैदल चलना है, कुछ भी ना हो तब पैदल चलना है। तो ये तकरीबन जो
मुल्क शाम है, मुल्क इराक है, हिजाज का इलाका है, यमन का इलाका, ये पूरे इलाके में घूम फिर कर उलमा ने इल्म हासिल किया है। एक शहर में रहकर कोई आलिम नहीं बना। इमाम बुखार रहमतुल्लाह सारी जिंदगी घूमते रह गए एक जगह से दूसरी जगह। इस तरह इल्म हासिल करते करते बाद में वो इल्म का समंदर बन गए, खुद वह अकेले इल्म के समंदर बन गए, और फिर उनसे हजारों तलबा ने इल्म हासिल किया। तो ऐसे हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह भी अलग अलग जगह जाते थे, इल्म हासिल करते रहे, और फिर इल्म हासिल करने के बाद वापस मिस्र में ही रहे। मिस्र में उलमाए इकराम इनसे रुजू करते थे, उलमाए इकराम इनसे फतावे पूछते थे, उलमाए इकराम अपने मसाइल का हल इनके पास आकर मालूम किया करते थे। यहाँ तक कि हुकूमत वक्त ने कभी इनको काजी भी बना दिया, लेकिन कोशिश इन्होंने किया कि सियासत में या सियासी ओहदों में नहीं जाना है, सियासी मनासिब से दूर रहना है, क्योंकि सियासी मनासिब में जब उलमा जाते हैं तो वहाँ हालात जैसे उन्हें दिखाई देते थे कि जो सियासी मनसब पर आलिम गया है वो बिगड़ गया। उस मनसब पर जाने वाले उलमा का या तो कौम गलत इस्तेमाल करती है या वो खुद ही गलत हो जाते हैं। इसलिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जो बड़े इमाम हुआ करते थे, उनको बाकायदा वक्त का काजी बनाने के लिए खलीफा ने इतना दबाव डाला, इतना दबाव डाला, लेकिन सारी ज़िंदगी वो कहते रहे मैं मर जाऊंगा लेकिन काजी नहीं बनूंगा, मुझे काजी नहीं बनना है, क्योंकि मैं अगर काजी बन गया, सियासी मनसब पर फायज हो गया और फैसला करने में कभी मुझसे कोताही हो गई, गलती हो गई, तो अल्लाह के दरबार में मैं क्या जवाब दूंगा, रब के सामने खड़े होने के बाद मैं क्या जवाब दूंगा। कहते हैं कि खलीफा नाराज हो गया इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह से, और आखिर में जो खिलाफत अब्बासिया जो चली है, खिलाफत अब्बासिया के दौर में अपने इंतकाल से पहले वो जेल में रहा करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह इंतकाल से पहले जेल में रहे। किस लिए जेल में रहे? ना कोई चोरी किया, ना किसी पर जुल्म किया, ना कोई बुरा काम किया था। बड़े इमाम थे, बड़े आलिम थे, बड़े आबिद और जाहिद इंसान थे, नेक इंसान, बड़े ताजिर इंसान, सिर्फ इसलिए कि खलीफा उनसे कहता था ये मनसब, ये ओहदा, ये कुर्सी, इस पर आप बैठ जाइए। वो कहते थे नहीं, मुझे ये मनसब नहीं चाहिए, मेरे मस्जिद है, मस्जिद में हम बैठेंगे, हमारे अवल हमारे तलबा आएंगे, हमारे साथी आएंगे, वो मेरे सामने बैठेंगे, मैं पढ़ाऊंगा, वो पढ़ेंगे, बस यही मुझे, यही इसी में मुझे खुशी है, मुझे इसके आगे दूसरा काम नहीं चाहिए। तो खलीफा नाराज हो गया, उसने उनको जेल में बंद कर दिया। तो हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह वो चाहते नहीं थे कहीं मनासिब पर फायज हों, लेकिन मजबूरन बाज मरतबा उन्हें, कहते हैं तकरीबन 7 मरतबा उन्हें काजी बनाया गया और 7 मरतबा उन्होंने इस्तीफा दे दिया। आखिरी मरतबा जब काजी बने हैं तो फिर इस्तीफा दिया, और जिस साल इस्तीफा दिया था उसी साल उनका इंतकाल भी हो गया। 852 हिजरी की बात है ये। मिस्र में काहिरा में इनकी तदफीन हुई। इनको कहा जाता है अलास्कलानी, हाफिज इबन हजर अलास्कलानी, अस्कलान से मारूफ हैं, तारीख़ी किताबों में, सीरत में, हर जगह इनको अलास्कलानी लिखा जाता है, और अस्कलान फ़लस्तीन में है। इसलिए कि इनका, इनके बाप दादा का जो ख़ानदान है वो फ़लस्तीन का है, उसी शहर की तरफ इनकी नस्बत है। ऐसा होता है बाज़ मरतबा कुछ लोग एक शहर से दूसरे शहर या एक स्टेट से दूसरे स्टेट मुंतकिल हो जाते हैं, बाप दादा वहाँ गुजर जाते हैं, फिर भी वो नस्बत अपने शहर की रखते हैं। ये कौन है? ये फना के हैं, रहते हैं हैदराबाद में या किसी और शहर में, लेकिन नस्बत उनकी वो बाप दादा के शहर से हमेशा रहती है। तो ऐसे हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह, इनकी जो नस्बत थी फ़लस्तीन की तरफ, क्योंकि फ़लस्तीन में इनके बाप दादा का इलाका, बाप दादा वहाँ आबाद हुआ करते थे, लेकिन ये मिस्र में पैदा हुए, मिस्र में ही बड़े हुए, वहीं उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी गुजारी और उसी जगह पर उनका इंतकाल हुआ। तकरीबन 250 से ज़्यादा किताबें लिखी, और उन किताबों में एक मशहूर किताब जिसका हमने तज़किरा किया, सही बुखारी की शरह फतहुल बारी, बेहतरीन शरह, एक इंसाइक्लोपीडिया है फतहुल बारी, दुनिया में बुखारी की सबसे बेहतरीन शरह
इससे अच्छी कोई शरह नहीं है। हालांकि इसके अलावा और भी कई लोगों ने शरह लिखी हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन शरह फतहुल बारी है जो हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने लिखी है। और फिर उन किताबों में एक ऐसी किताब जो मुख्तसर है, छोटी है, लेकिन दुनिया का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां वो किताब ना पढ़ी जाती हो, वही ये किताब है आपके सामने, बुलुगुल मराम। इस किताब का नाम है बुलुगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम। छोटी सी किताब लिखी, किताबु तहरा से इन्होंने शुरू किया और आखिर में किताबुल जामे इन आदाब पर किताब को ख़त्म किया। तहारत के मसाइल से शुरू किया, तहारत है, नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है, ऐसे करते करते आखिर में रोज़मर्रा के जो आदाब होते हैं मुसलमानों के, वो आदाब के मसाइल पर उन्होंने किताब को ख़त्म किया। छोटी सी किताब छोटी छोटी हदीसों पर मुश्तमिल है, हर हदीस में एक दर्स है, एक पैगाम है। जो फ़िक़ही मसाइल हैं हमारे, नमाज के मसाइल, रोज़े के मसाइल, ज़कात के मसाइल, तहारत के मसाइल, ये तमाम मसाइल को अहादीस से साबित किया है। एक होता है कि कोई मुफ्ती फतवा दे और फतवा देकर कहे कि ये मसला फना मुफ्ती की किताब में लिखा हुआ है या फना फ़िक़ह की किताब में लिखा हुआ है, और कोई शख्स ये कहे कि ये जो फतवा मैं दे रहा हूँ ये इसका जवाब या इसका मसला फला हदीस में मौजूद है। दोनों में फ़र्क होता है। आदमी फतवा देता है और हदीस का हवाला देता है, एक आदमी फतवा देता है और फ़िक़ह की किताब का, मुफ्ती की किताब का हवाला देता है। दोनों के हवालों में फ़र्क होता है। ये फ़िक़ह की या मुफ्ती की किताब का हवाला दे रहा है तो इसका हवाला, इस पर एतमाद कम होगा। ये हदीस का हवाला दे रहा है, इस पर एतमाद ज़्यादा होगा, क्योंकि जितने मसाइल हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। अगर आप नबी से उसको साबित करके बताएंगे, तहारत को, नमाज को, रोज़े को, ज़कात को, तब ऐसी सूरत में मुसलमानों का इस पर इत्तेफाक भी होगा, क्योंकि नबी के बारे में किसी को इख्तलाफ नहीं है। जिससे पूछा जाए आपके नबी कौन है, कहेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप मोहब्बत करते हैं, कहाँ हम मोहब्बत करते हैं। आप मानते हो, कहाँ हम मानते हैं। नबी को सब मानते हैं, नबी को, नबी से सब मोहब्बत करते हैं। लिहाजा नबी की बातें अगर हवाले के तौर पर पेश की जाए अपनी ज़िंदगी में, तो फिर ऐसी सूरत में उस पर एतमाद भी होगा। तो इस किताब के अंदर फिर यही बातें हैं कि तमाम मसाइल को अहादीस से साबित किया गया है। बड़ी प्यारी, बड़ी अच्छी किताब है। इंशाल्लाह इस किताब का रोज़ाना हमारा दर्स होता जाएगा। हमने पहली हदीस पढ़ी थी, लेकिन मुकदमा तमहीद जिसके मुसन्निफ़ के बारे में बताना ज़रूरी था, इसलिए हमने उनकी शख्सियत से मुतालिक चंद बातें आपके सामने पेश कर दी हैं। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है, अल्लाह तबारक व ताला हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह को, इस तरह से दीगर अइम्मा इकराम जिन्होंने भी दीन की खिदमत की है, उन सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाएँ। उनकी किताबों से जो हम इल्म हासिल करते हैं, अल्लाह तबारक व ताला हमारे इल्म में बरकत दे, उनके लिए सदक़े जारिया बनाए, क़यामत तक के इन किताबों की हिफाजत हो और हमें भी इसी तरह से दीन की खिदमत करने की तौफीक दें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।